गाइस वेलकम बैक। आज है वीकेंड तो मैंने सोचा कुछ कवर कर लेता हूं, तो मुझे पता चला ये कुछ नई जगह है कंपैरेटिवली। इसका नाम है मोका सालुंखे विहार, फातिमा नगर से थोड़ा सा आगे। मैंने सोचा कवर कर लेता हूं, बट अच्छा मैं आया। बहुत ही सही जगह है, काफ़ी बड़ी जगह है। यहाँ पर रूफटॉप भी है जहाँ पर मैं बैठा हूँ, और वो जो आप जगह देख रहे हो, दे कैन इवन क्लोज इट लेटर ऑन। और अंदर भी जगह है, काफ़ी बड़ी जगह, बहुत ज़्यादा ग्रीनरी है। अगर आप देखोगे यहाँ पर एम्बियंस, अगर आप पूरा देखो, ये हर जगह जो है रूफटॉप में बहुत ही ज़्यादा ग्रीनरी है। तो लेट्स चेक इट आउट। To the beat they keep, fog hides truth in a smoky sweep. Moments kissed by the amber haze, soul-stone stars light their reckless gaze. We're chasing nightlights in the city, spinning wild dreams out of pity. Every heart beats a brand new song. Time feels right, the world's not wrong. Neon hums like a subtle thrill, shadows dance on the windowsill, concrete dreams in the glow collide, breathe it. सो गाइस, जैसे कि आपने देखा, काफ़ी इंटीरियर अंदर का जो सीटिंग है काफ़ी बड़ा है। इनफैक्ट जो रूफटॉप एरिया है वो स्टिल लिमिटेड है, वो भी काफ़ी बड़ी है, बट अंदर भी काफ़ी बड़ी जगह है। सो रियली अमेजिंग प्लेस। स्टाफ भी अच्छा है, लेकिन खाने के मामले में मुझे ये जगह काफ़ी डिसअपॉइंटिंग लगी। जो सूप मंगाया था वो ठंडा था। जो बटर गार्लिक प्रॉन्स थे वो मतलब कंपैरेटिवली मार्केट के हिसाब से मुझे नहीं लगता है उनमें ऐसा बटर गार्लिक प्रॉन्स जैसा कुछ भी था। वो सिंपल एक प्रॉन्स चिली या चाइनीज़ टाइप थे। तो जैसा कि आप देख सकते हो, सूप जो है वो ठंडा आया था, और प्रॉन्स जैसे मैंने बताया कहीं से भी बटर गार्लिक प्रॉन्स तो नहीं लग रहे हैं। पिंक सॉस पास्ता तो फिर भी ठीक था अगेन, लेकिन वो भी ठंडा जैसा ही था काफ़ी हद तक। और जो मेन खाना है, जब मैंने मंगाया ट्रिपल शेज़वान राइस, वो भी मुझे ठंडा ही लगा। और अल्टीमेटली उसका जो रिज़ल्ट था आप देख सकते हो, ये खाना मैंने पूरा खाया भी नहीं। मैंने फीडबैक दिया उनको कि ये जो है एक डिश की बात अलग है, बट बार बार रिपीटेड डिशेस में भी जो है वो ठंडी आ रही हैं, तो ये कुछ सही नहीं लगा। तो उन्होंने बोला पहले बोलना चाहिए था, बट मुझे इसमें कोई लॉजिक ही नहीं लगा। पहले बोलना चाहिए था मतलब क्या है? उनका एक जन बोल रहा था कि हमारा किचन थोड़ा दूर है। कितनी भी बड़ी जगह हो, मतलब मैं बाहर से भी अगर मंगाता हूँ तो सूप 30 मिनट्स में आता है तो भी गर्म ही होता है। तो ओवरऑल मुझे खाने में ये जगह डिसअपॉइंटिंग लगी। बट जैसे कि मैंने कहा, स्टाफ सही है, जगह सही है, मे बी वन टाइम विज़िट के लिए ठीक है। क्या नेक्स्ट टाइम मैं यहाँ जाना चाहूँगा? नहीं, आई डोंट थिंक सो। मतलब जो भी हो, जगह कैसी भी हो, कितना भी सजा लो, बट अल्टीमेटली अगर आपका फूड एक्सपीरियंस सही नहीं है तो मेरे हिसाब से इट डजंट मेक एनी सेंस। तो होपफुली गाइज दिस विल हेल्प यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।